नन्ही चिड़िया और बड़ा सपना। एक हरे भरे जंगल में एक नन्ही चिड़िया रहती थी। उसके पंख छोटे थे, इसलिए वह दूर तक उड़ नहीं पाती थी। एक दिन उसने बड़े पक्षियों को ऊंचे आसमान में उड़ते देखा। चिड़िया उदास हो गई और बोली, काश मैं भी इतनी ऊंची उड़ पाती। पास बैठे बूढ़े कछुए ने मुस्कुराकर कहा, ऊंचाई पंखों से नहीं, हौसले से मिलती है। चिड़िया ने रोज मेहनत की। धीरे धीरे उसके पंख मजबूत होने लगे। कुछ दिनों बाद वह पहले से कहीं ज्यादा ऊंचा उड़ गई। उसकी आंखों में खुशी के आंसू थे। सीख, अगर दिल में हौसला हो तो कोई भी सपना छोटा नहीं होता।